Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, dear students. Welcome to the Learning Management System with the course code of CSC 350 from ComSat Institute of Information Technology, Virtual Campus, Islamabad. Students, the agenda for today's lecture is around the motivation. But before I formally start discussion on motivation, we will very briefly and quickly look into what we have done in the previous lecture. In the previous lecture, we discussed the leadership, its definition, different concepts of leadership, and I also introduced different approaches to define leadership. So basically, if a manager becomes a leader, this is some advantageous perspective for the organization. So if a manager is leader and leader if a leader is becoming the manager, then it means he is looking after his subordinate, and he becomes an asset for the organization. So leader is actually the manager, the person who is leading the organization in all matters through thick and thin, from every sources. So he is the person actually who takes initiatives, who actually takes and accepts the challenges which the organization is generally facing, and he is the person who brings the organization out of crisis if the organization is in crisis, or if the organization is likely to confront any difficulty or issues related to the business activities. So then after the discussion of general concept of the leadership, we discuss certain traits and characteristics of the leader, a good leader, and we also compared leader with the managers, who is manager and who is the leader. So, and what are the major differences between the two concepts, the leadership and the management. Then insights into how leaders should make decisions, we also discuss. This is very challenging and demanding, you can say the demonic perspective from the leader. So hints on how leaders change organization, that we also discussed. So actually then how leaders should coach, we also discussed. Then moving on to the final discussion around the appreciation for emerging leadership concept. So this was the previous lecture, we discussed in detail, and now in continuation of the leadership, actually very briefly, very quickly and very briefly briefing the last lecture regarding the leadership, leadership and the management, they are interrelated and interconnected. We are discussing the concept of leadership not from the political perspective. Sometimes, yes, you to some extent, yes, he should also be a good politician as well, if we are talking about the leader of the organization. But more oftenly than usually, he should be, you can say, a diplomatic, and he should be able to understand the challenges which the organization and which organization is facing. Now this is also leadership qualities. When you are taking your organization to the path where the advanced technology is introduced, where a better learning management system is introduced, where and a leader actually tries to find out the more and more productive methods. So learning management system is one of the most efficient and effective method of communication and the coordination in the pedagogy. So leader actually himself may not be so proficient in the field of management, but he knows the skill
to motivate people, he actually develops the skills and he creates environment wherein the people tries to move along with the organization forward. And this can be done through innovations, obviously, by introducing the new and better ideas, wherein better techniques are introduced, where the better system of learning, training each other is introduced. So in that context, when we talk about the leadership in the organization, in that context, this is the context of the leadership. So if you compare different universities in Pakistan, almost now most of the universities have introduced certain learning management system. But you know, I don't want to name any university, but you can easily compare universities. There are one or two universities which are moving ahead at a very fast pace. Now, what is the reason for this fast pace of the development of these one or two universities? The reason is very simple: leadership. Now, what is inculcated by this type of leadership in the organization? The automation, the facilitation, the chain of link and the coordination between the working groups, among the teachers and the students, and among the students, they provide different forum, they provide different chat, formal, informal discussion on the topics related to the courses and the course contents which are covered, whether the course contents are delivered through a manual and traditional way or they are being delivered through a learning management system for which this course has been specially designed. So obviously a greater contribution made by the leadership is in terms of a better and better learning management system. So therefore the concept of leadership. So leadership is not only the political leadership. Leadership is actually diplomatic, innovative, and you can, there is long list of traits of the leadership or the leaders. But I would sum up the concept of leadership: the person who actually provides an environment, and this environment is such a conducive to the working groups, to the stakeholders, the persons, the individuals who are associated with the learning organization. So the leader actually provides such an environment where people feel comfortable to innovate, to contribute, and this way the overall productivity of the organization, particularly the learning organization, improve. And that is why just one or two universities are moving ahead, because the stakeholders are in the comfort zone and they are working diligently, they are working efficiently, and they are so proficient in doing their job in communicating their skills to the required class or the required group of the organization, by which the overall productivity of the organization improves. So now what is the thing actually behind all this movement forward? And what is actually the main thing which actually compels, which actually encourage people to work diligently and contribute at a faster rate? It is motivation. It is motivation. So our today's topic is motivation. So in today's lecture, we will discuss what actually is inculcated by the leaders and how people react or cooperate with the leadership when the leader provides opportunities and when the leader creates an environment in the organization. So it is actually the motivation. Now, what is motivation? We will discuss the concept of motivation, and then
the insights about the process, some theories of motivation we will discuss, and the practical ideas related to the related to some theories of the motivation and understanding and the understanding of the importance of the motivation for an organization, particularly the learning organizations, and insights about specific strategies for motivating organization members. So this is what we will focus on in our today's topic. Although the certain theories have been developed in the field of in the concept of motivation, since you are not the students of management sciences, rather you are just learning the management skills. What are the managerial skills which are important in the learning management system, and how you can market your ideas by developing different types of products in your field of studies which can be useful for the learning organization. So we will not go into deep details of the theories. We will just focus on the crux of the theories so that you should have some idea as to the motivating factors or the factors which generally contribute for the development of the learning organizations. So what is in fact motivation? How motivation can be defined? Motivation is something, encouragement actually, from inner side. But if you go by the textbook definition, it is inner state which actually causes an individual to learn. What to learn? Learn in a way that ensures the accomplishment of some goal. So I repeat in different words. So motivation is something inside the working groups. Inside the working groups, which actually push the individuals to work in certain determined direction, in certain direction. And what is that direction? That is the direction of accomplishment of the goals, and the goals are set by the organization. So in simple words, if we talk about the motivation, so motivation is something inside the working group, the inside the stakeholders, जो ये काम करते हैं कि उनके सामने एक गोल है ऑर्गेनाइजेशन का, उस गोल को मुकम्मल करने में, उसकी अचीवमेंट के लिए वो मैदान में निकल आते हैं और वो काम करते हैं. यानी इंसान के अंदर जो एक कुव्वत है, वो जब एक इंसान को मजबूर कर देती है कि आप किसी खास गोल को अचीव करने के लिए डट जाएं, काम में लग जाएं, तो इसको मोटिवेशन कहा जाता है. तो स्टूडेंट्स, इसमें थोड़ी सी मैं वजाहत कर दूं कि क्या गोल हो सकते हैं. मिसाल के तौर पे अगर हम ज़माना कदीम की टीचिंग और लर्निंग को देखें और लर्निंग ऑर्गेनाइजेशंस में देखें, तो एक ट्रेडिशनल मेथड है जिसमें स्लेट और तख्ती और इसके ज़रिए से टीचर जो है वो स्टूडेंट्स को पढ़ाते थे, और स्टूडेंट जो है वो उसी तरह उस लेसन को, उस लेक्चर को नोट करते थे पेन से, पेंसिल से या कलम से, दवात से, इस तरह से वो नोट करते थे. लेकिन इंसान की ये एक मोटिवेशन ही थी, टीचर्स की और लर्निंग ग्रुप्स की ये एक मोटिवेशन थी, इंस्टीट्यूशंस की तरफ से इनिशिएटिव्स ही थे कि आज हम कंप्यूटर के ज़रिए, वीडियो कैमरा के ज़रिए हम एक दूसरे को सीख और सिखा रहे हैं. तो ये एक मोटिवेशन है. अगर मोटिवेशन इंसान के अंदर ना होती तो आज भी वही दौर होता, आज भी हम उसी तरह पेन, पेंसिल, दवात, कलम और स्लेट और स्लेटी से हम लिख रहे होते. तो लिहाजा इसी तरह जब आहिस्ता आहिस्ता ये लर्निंग सिस्टम डेवलप हुआ, तो स्कूल्स में, यूनिवर्सिटीज़ में या एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में
कोई बेहतर लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम नहीं था, तो स्टूडेंट हम बात कर रहे थे कि ट्रेडिशनल मेथड ऑफ लर्निंग और आज के जो नया मेथड ऑफ लर्निंग है इसके पीछे क्या ताकत है, क्या कुव्वत है और इसकी हिस्ट्री क्या है। इसमें सिर्फ और सिर्फ अगर देखा जाए मेन फोकस जो है वो मोटिवेटिंग फैक्टर्स है। तो मोटिवेशन का टॉपिक हम इसलिए पढ़ रहे हैं कि जो लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम आज हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं, जिससे हम आज मुस्तफीद हो रहे हैं, फ़ायदा उठा रहे हैं, टीचर्स को भी एडवांटेजेस है, स्टूडेंट्स को भी एडवांटेजेस हैं, और ये एडवांटेजेस क्या है हम अभी थोड़ी देर में और भी आगे जाके भी डिस्कस करेंगे। लेकिन आप देखें एक ट्रेडिशनल मेथड से किस तरीके से इंसान ने तरक्की की और टीचर्स को बेशुमार फैसिलिटीज हुई मुयसर हुई और स्टूडेंट्स को भी लर्निंग की बेशुमार फैसिलिटीज मुयसर हुई। तो स्कूल यूनिवर्सिटीज में फिर ये चॉक सिस्टम और उसके चॉक से और ब्लैक बोर्ड से ये काम चलता था। आज भी बोर्ड तो हैं यूनिवर्सिटीज में, लेकिन अब मार्कर्स हैं जो कि एक बेहतर। फिर उसके बाद इस फिर मल्टीमीडिया वगैरह आ गए, मल्टीमीडिया ने और भी काम आसान कर दिया। फिर किसी ज़माने में आज भी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में ऐसा ही है कि टीचर जब क्लास में यूनिवर्सिटीज़ में आते हैं तो वो बहुत सारी बुक्स को या अपने नोट्स को साथ लेकर आते हैं। लेकिन मल्टीमीडिया ने बहुत सारा काम आसान कर दिया है कि पावर पॉइंट जब माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस डेवलप हो गया तो ऑफिस के अंदर जो पावर पॉइंट की प्रेजेंटेशन की फैसिलिटी है उसने और भी काम आसान कर दिया। तो आज हम जब लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम में यूनिवर्सिटी लेवल पे जब हम काम करते हैं, टीचिंग करते हैं, लेक्चर डिलीवर करते हैं, तो हमारे साथ पावर पॉइंट जो कि जिसका वॉल्यूम कितना है, जिसका अगर क्वांटम देखा जाए तो कितना है, एक छोटी सी यूएसबी है और उसके अंदर पूरे कोर्स के लेक्चर्स की पावर पॉइंट स्लाइड्स मौजूद हैं। तो टीचर घर में बुक से पढ़ के तो आराम से आके अपना लेक्चर जो है वो पावर पॉइंट स्लाइड खोल के, क्योंकि उसके सामने उसके वो नोट्स मौजूद हैं जिनको वो पढ़ के ही कैन इजीली रिकॉल के व्हाट इज़ इन द बुक, व्हाट इज़ एक्चुअली द थ्योरी, व्हाट इज़ द कॉन्सेप्ट, वो कर सकता है। तो इस तरीके से इंसान ने अपने लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम को इम्प्रूव किया और इस हद तक इम्प्रूव किया कि आज अगर उसके पास कुछ भी नहीं है, इवन यूएसबी भी उसकी पॉकेट में नहीं है, तब भी वो लेक्चर दे सकता है टेक्नोलॉजी की मदद से। कैसे? मसलन उसको सिर्फ ऑनलाइन अपने फोल्डर बनाने की ज़रूरत है और उसमें उसका सारा मटेरियल मौजूद हो, तो वो जहाँ भी नेट कनेक्शन है, जहाँ भी इंटरनेट की सहूलत मौजूद है और कंप्यूटर मौजूद है या उसके पास जो भी रिट्रीवल सिस्टम है जिसमें ये इंटरनेट फैसिलिटी यूज़ हो सकती है, तो बड़ी आसानी से वो केबल कनेक्ट करके, बल्कि बगैर केबल कनेक्ट किए भी डिवाइसेस जो है वो यूज़ हो सकती हैं और इस तरीके से बड़ी आसानी से टीचर जो है वो अपना ट्रेनिंग के लिए या लेक्चर के लिए अपना रोल प्ले कर रहे हैं। स्टूडेंट्स, थोड़ा सा और आगे चलते हैं इस लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम की इम्प्रूवमेंट को फर्दर हम डिस्कस करते हैं। यहाँ तक कि अगर टीचर बहुत एक्सपीरियंस्ड है और एक्सपर्ट है तो वो और उसको वो नेट कनेक्टेड है तो इवन वो बहुत सारे रिसोर्सेज ऑनलाइन उसी वक्त अब रिट्रीव भी कर सकता है दुनिया के मुख्तलिफ लाइब्रेरी से, दुनिया के मुख्तलिफ जो हमारा ट्रेजर ऑफ डिजिटल लाइब्रेरी है उसको यूज़ करके वहाँ से अपने रिट्रीवल में ला के उसको ओपन करके वो अपने स्टूडेंट्स के साथ बड़ी आसानी से शेयर कर सकता है। इसी तरह मोटिवेशन ने इंसान को इस हद तक अपनी ज़िंदगी को आसान करने का मौका दिया कि अब जो यूनिवर्सिटीज़ में, तमाम यूनिवर्सिटीज़ में नहीं बट इन सम ऑफ द यूनिवर्सिटीज़, ये लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम ने काम आसान कर दिया। मिसाल के तौर पर कोर्स रजिस्ट्रेशन के लिए अब फॉर्म की ज़रूरत नहीं, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम में आप ऑनलाइन जाके यूनिवर्सिटी के सिस्टम के अंदर जाके
आप अपनी रजिस्ट्रेशन कराते हैं, आपका कोर्स रजिस्ट्रेशन, आपका एक खास आपको पासवर्ड लॉगिन आईडी वगैरह इशू होता है और कोर्सेज लिस्टेड होते हैं आपके बैच के लिए। उन कोर्सेज की लिस्ट में से आप कुछ कोर्सेज जो हैं वो सिलेक्ट करते हैं और उसके बाद जो है फिर उन कोर्सेज को आप ऑनलाइन ही रजिस्टर करा देते हैं। फिर इससे आगे फर्दर इम्प्रूवमेंट हुई लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर, जब आप इंसान के अंदर ये मोटिवेशन थी कि अगर स्टूडेंट कोर्सेज रजिस्टर करवा रहे हैं तो अगर रिक्वायर्ड उनके जो क्रेडिट आवर्स हैं वो 15 हैं और वो 15 से ज़्यादा करा गए हैं और कुछ ने कम कराए हैं तो इसको कैसे चेक किया जाए। तो लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर ये फैसिलिटी भी रख दी गई कि वो रिक्वायर्ड क्रेडिट आवर्स अगर रजिस्टर नहीं कराता तो सिस्टम जब वाइल सबमिटिंग यानी जब फिल करके जब उसको सबमिट करता है तो सिस्टम उसको एक्सेप्ट नहीं करता, वो बाउंस बैक करता है। तो सिस्टम जब उसको बाउंस बैक करता है तो इंसान के मोटिवेशन ने या लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर जो करियासिटी थी उसने यहाँ तक इम्प्रूवमेंट वो हम लेके आए कि अब अगर क्रेडिट आवर्स आप रजिस्टर कराते हैं और क्रेडिट आवर अगर आपके रिक्वायर्ड बेंचमार्क को या जो आपका रिक्वायर्ड लेवल ऑफ रजिस्ट्रेशन है उसको पूरा नहीं कर रहा तो वो सिस्टम एक्सेप्ट नहीं करता। इसी तरह इसमें एक और बात ऐड कर दी गई कि अगर आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं अपने कोर्सेज के एक सेमेस्टर के लिए और आपने फ़ी सबमिट नहीं की तो सिस्टम एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो आप देखें इस तरीके से कितने लोगों का काम आसान हो गया जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के अंदर है। मसलन जो ऑफिसेज में जो आपके रजिस्ट्रेशन करने वाले जो मैनुअली रजिस्ट्रेशन करते थे उनका काम आसान हो गया। आप किसी के साथ आप बहस नहीं लगा सकते, आप बिला वजह डिबेट करके टाइम ज़ाया नहीं कर सकते, अपना भी और जो ऑफिस में जो सेक्रेटेरियल स्टाफ है जो इस पर्पज़ के लिए बैठा होता है उसके साथ आप डिबेट करके अपना टाइम ज़ाया नहीं कर सकते। अब आपने ऑनलाइन ही रजिस्ट्रेशन करनी है, आपकी चीज़ें पूरी नहीं है, सिस्टम आपको अलाउ नहीं करेगा। नो डिबेट एंड नो फाइट विद द सिस्टम। तो सिस्टम इज स्ट्रांग, तो इसलिए इंसान की आप देखें ये मोटिवेशन ने ना सिर्फ सिस्टम बनाया बल्कि सिस्टम को स्ट्रांग कर दिया। और आज जो है रजिस्ट्रेशन के बाद जब आपकी क्लासेस शुरू होती हैं तो जिन स्टूडेंट्स ने जिन बच्चों ने इलेक्टिव रजिस्टर करवाए हैं कंपलसरी रजिस्टर करवाए हैं उनके शेड्यूल के मुताबिक वो अपनी क्लास में चले जाते हैं और टीचर के सामने ऑनलाइन अटेंडेंस को जब वो ओपन करता है अपने पासवर्ड लॉगिन के साथ तो उसके सामने सिर्फ और सिर्फ उन स्टूडेंट्स की लिस्ट आती है जिन्होंने रजिस्टर करवाया है। इससे बड़ा क्लियर है कि इन बच्चों ने तमाम प्रोसेसेस मुकम्मल कर लिए हैं। फिर टीचर ने जो मटेरियल आपके साथ शेयर करना है उसको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है कि वो आपके पास वो आपको हैंडआउट्स जो है वो हार्ड कॉपी में दे और आप फोटोकॉपी करवा रहे हैं, उसमें टाइम ज़ाया हो रहा है, उसमें रिसोर्सेज वेस्ट हो रहे हैं। तो एक पेपरलेस सिस्टम लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम का एक मोटिवेशन से ही डिवेलप हुआ। अब रिसोर्सेज के नाम से जितने लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम में जब आप एक्सेस करते हैं ऑनलाइन तो रिसोर्सेज के नाम से हर कोर्स का मटेरियल जो है वो वहाँ पे टीचर अपलोड कर देते हैं या यूनिवर्सिटी में जो भी अरेंजमेंट हो वो कंसर्न पर्सन रिसोर्स पर्सन फोकल पर्सन मटेरियल अपलोड कर देता है और हम उससे एज स्टूडेंट आप उससे उसको डाउनलोड कर सकते हैं, आप उसको पढ़ सकते हैं। और इसके लिए कोई ज़रूरी नहीं है कि आप उसके प्रिंट आउट लेके हार्ड कॉपीज लेके आप संभालते फिरें। तो इट इज़ नॉट ओनली सेफ एंड सिक्योर बट योर कॉस्ट इज़ आल्सो सेव्ड। तो ये एक मोटिवेशन फैक्टर ही था कि अब लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम में फोरम है, स्टूडेंट्स जिसमें डिबेट करते हैं, स्टूडेंट आपस में डिबेट करते हैं, टीचर के साथ डिस्कशन कर सकते हैं, क्वेश्चन पुट कर सकते हैं, उसके जवाब ले सकते हैं। एक टीचर नहीं पूरे फोरम में जो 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 लोग रजिस्टर्ड हैं उस कोर्स के लिए वो आपके सवाल का जवाब किसी भी डायरेक्शन से किसी एंगल से भी आ सकता है अगर आपको ये परमिशन है कि आप उस डिबेट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं।
तो ये एक मोटिवेशन ने, ये क्रियासिटी थी, क्रियासिटी ने मोटिवेट किया, उस मोटिवेशन से ये आज का जो हमारा लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम है उसने बहुत तरक्की की। तो स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हुए हम व्हाई पीपल एक्ट एज दे डू, ये एक सवाल है यहाँ पे कि व्हाई पीपल एक्ट एज दे डू। जैसे जब लोग जो है काम करते हैं तो आखिर क्या चीज है कि उनको ये काम करने पे मजबूर कर रही है। यकीनन ये उनके अंदर एक पावर है जिसको हम मोटिवेशन कहते हैं, और ये उनके सामने एक ऑब्जेक्टिव है जिसको उन्होंने अचीव करना है। तो जो वो करना चाह रहे हैं, जो वो कुछ करना चाह रहे हैं उसके ऊपर फिर वो करते हैं। अगर मोटिवेशन नहीं है तो वो फिर जो करना चाह रहे हैं वो करेंगे नहीं, ये स्टेटमेंट का मतलब है। इसी तरह मोटिवेशन में कुछ और जो लीडिंग टर्म्स हैं वो है इनिशिएटिव, यानी नई नई बातें सोचना, क्रियोसिटी हो और फिर उसके ऊपर स्टेप लेना यानी एक्ट करना। जो कुछ आप करना चाह रहे हैं उसके ऊपर आप इनिशिएटिव लें और नई नई चीज़ों के बारे में सोचें, क्यूरियोसिटी हो और फिर उस पर करें, और फिर परसिस्टेंस रहना। देखें गोल जब सेट हो जाते हैं, जब कोई टारगेट हम सेट करते हैं, और टारगेट क्या होता है कि किसी खास पर्पस को अचीव करना, और वो पर्पस अगर कॉमन हम एक वर्ड में अगर एक कॉमन वर्ड में हम कहना चाहें, बहुत सारे गोल्स होते हैं लेकिन उसमें एक कॉमन जो आउटकम होता है वो है फैसिलिटेशन, वो है मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन। तो ये इस सेटिस्फेक्शन के लिए जब भी हम कोई इनिशिएटिव लेते हैं, अगर उसको हम इनकम्प्लीट छोड़ दें, किसी काम को हमने शुरू किया है और उसको हम छोड़ दें, रास्ते में छोड़ दें, तो आपकी क्यूरियोसिटीज का मतलब है लूज हो गई है, आप उसमें कंसिस्टेंट और परसिस्टेंट नहीं हैं तो आपके गोल्स कभी अचीव नहीं हो सकते। और गोल क्या है? सेटिस्फेक्शन, फैसिलिटेशन, नॉट वेल बीइंग ऑफ द पीपल, नॉट ओनली फॉर योर सेल्फ बट आल्सो फॉर द सोसाइटी एज अ होल। और जब परसिस्टेंट, एंड देन द एडिशनल थिंग इज डायरेक्शन ऑफ एम्प्लॉय एफर्ट्स टुवर्ड्स जॉब परफॉर्मेंस। ये वो इनिशिएटिव और फिर उसके ऊपर डट जाना और मुसलसल काम करना उस इनिशिएटिव की बेस के ऊपर, और फिर सही डायरेक्शन में काम करना। और ये डायरेक्शन जो है, इस डायरेक्शन में कोई भी एम्प्लॉई हो, कहीं भी हो, वो अपने एफर्ट से वो फिर इसमें परसिस्टेंटली कंसिस्टेंटली काम करता है और फिर उसकी जॉब परफॉर्मेंस से उसका आउटकम नज़र आता है। और जॉब परफॉर्मेंस से आउटकम किस तरह नज़र आता है कि इनिशिएटिव लेने से पहले उसका जो आउटकम है उसकी अमाउंट, और इनिशिएटिव लेने के बाद फिर परसिस्टेंट रहना, परसिस्टेंट रहने के बाद एक ख़ास डायरेक्शन में काम करना, करते हुए परसिस्टेंट रहना एक ख़ास डायरेक्शन में काम करते हुए, उस पर कॉन्स्टेंटली काम करना, उसके बाद जो परफॉर्मेंस आती है दैट इज़ वो जो आउटकम है, जो प्रोडक्टिविटी है, जो एफिशिएंसी है, वो क्लियरली नज़र आती है, जिससे उसकी, जिसको हम कहते हैं परफॉर्मेंस, जिसको हम कहते हैं बेटर परफॉर्मेंस। तो एफिशिएंसी, यहाँ एक टर्म मैंने यूज़ की, प्रोडक्टिविटी या एफिशिएंसी, जो कि आपके के इसके जो आउटकम को शो करती है, परफॉर्मेंस को इंडिकेट करती है। इसको शॉर्ट करके हम किस तरह कह सकते हैं कि प्रोडक्टिविटी या एफिशिएंसी को हम इस तरह डिफाइन करते हैं कि दो वर्कर्स हैं, दोनों को 8 घंटे का टाइम दिया गया है और एक जैसा काम दिया गया है। अगर एक शख्स 4 घंटे में कर लेता है और दूसरा 8 घंटे में करता है, तो यकीनन जिसने कम वक्त में वही अमाउंट ऑफ वर्क जो है कंप्लीट किया है, तो ही इज़ मोर एफिशिएंट। इसका मतलब है कि उसके अंदर टाइम मैनेजमेंट ज़्यादा है और कम वक्त में वो ज़्यादा आउटपुट दे सकता है। इसको जनरलाइज इस तरह कर सकते हैं कि विद इन द गिवन अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज, इफ यू आर एबल टू प्रोड्यूस मैक्सिमम पॉसिबल आउटकम, मैक्सिमम पॉसिबल आउटपुट, तो इसका मतलब है कि आप एफिशिएंट हैं।
और एक और आदमी वो भी अपनी तरफ से मैक्सिमम पॉसिबल की कोशिश करता है लेकिन आपके मुकाबले में कम कंट्रीब्यूट करता है, तो उसको हम कहेंगे कि वो एफिशिएंट नहीं है या कम एफिशिएंट है। तो इससे साबित क्या हुआ कि ये एक रिलेटिव टर्म है, एफिशिएंसी प्रोडक्टिविटी ये रिलेटिव टर्म है। इसी तरह इस स्टेटमेंट में ये जितने वर्ड्स यूज हुए हैं ये रिलेटिव टर्म्स में हैं, इनको एब्सोल्यूट फॉर्म में हम ये नहीं कह सकते कि ये परसिस्टेंट है, ये इसका इनिशिएटिव है, ये इनिशिएटिव है, एब्सोल्यूट फॉर्म में इसको डिफाइन करना मुश्किल है। तो जब भी ग्राउंड में एक आदमी दौड़ रहा होता है तो हम कैसे कहेंगे कि इसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है, हम कैसे कहेंगे कि ये बहुत अच्छा दौड़ रहा है। जब दो आदमी दौड़ेंगे तो उन दो की दौड़ में हम कहेंगे कि ये उससे बेहतर है, ये उससे बेहतर नहीं है। तो इनिशिएटिव में भी अगर एक ऑर्गेनाइजेशन में 10 एम्प्लॉयज हैं तो इनिशिएटिव के बारे में डिसीजन करना आसान है कि 10 में से कौन इनिशिएटिव लेता है, कौन ज़्यादा लेता है, कौन कम लेता है। उसके बाद फिर इनमें से जो इनिशिएटिव लेते हैं वो किस हद तक परसिस्टेंट रहते हैं अपने गोल की अचीवमेंट के लिए, और कितने हैं जो डायरेक्शन से हट जाते हैं, जिसकी वजह से जो डायरेक्शन से हट जाते हैं और अपनी एफर्ट लूज कर जाते हैं, जिसकी वजह से उनकी परफॉर्मेंस जो है वो मेंशनेबल नहीं होती, ज़्यादा डिस्कशन में नहीं आती बल्कि नेगेटिव पर्सपेक्टिव में चली जाती है। तो लिहाजा मोटिवेशन का एक बहुत अहम रोल है। मैनेजमेंट में जो मोटिवेशन की थ्योरीज हैं उस पर बहुत काम हो रहा है, बहुत काम हो चुका है, पाकिस्तान में भी बेशुमार थीसिस लिखे गए हैं और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने CS में इसके ऊपर पब्लिशेबल काम किया हुआ है, पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ में इसके ऊपर काम हुआ हुआ है, और जिसको सर्वे मेथडोलॉजी से, क्योंकि अब लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के तहत सर्वे भी बहुत आसान है, आप एक क्वेश्चनेयर डेवलप करते हैं, आप फ्लोट कर लेते हैं और उसमें आप अपने टीचर को भी लूप में लेते हैं, तो जैसे जैसे आपके वो क्वेश्चनेयर फिल हो के आ रहे होते हैं, रिस्पॉन्डेंट्स आपको दे रहे हो, रिस्पॉन्डेंट्स आपको भेज रहे होते हैं, आप टीचर को भी अपडेट करते रहते हैं, बल्कि टीचर आपके काम को, क्योंकि वो एज एडमिनिस्ट्रेटर उसको फैसिलिटी होती है, तो वो आपके काम को डायरेक्टली कोऑर्डिनेशन से मॉनिटर कर रहा है। तो बहरहाल इस पे बेशुमार थ्योरीज हैं, हम इनको इन थ्योरीज को दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। इस स्लाइड पे ये दो जो दो ग्रुप्स हैं थ्योरीज के जो मोटिवेशन से रिलेटेड हैं। एक ग्रुप है जिसको हम कहते हैं प्रोसेस थ्योरीज, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि हम ये कोई प्योर मैनेजमेंट का कोर्स नहीं है, इसलिए हम थ्योरीज को बहुत ज़्यादा इन डेप्थ जाके नहीं पढ़ेंगे, मेन मैसेज हमने लर्न करना है और फिर हमने इसकी मोटिवेशन की अहमियत को समझना है कि मोटिवेशन की अहमियत क्या है किसी भी फील्ड में, और ख़ास तौर पे लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर। मैंने बताया कि इसमें डे बाई डे जितनी इम्प्रूवमेंट, जितनी तेज़ी से इम्प्रूवमेंट आई है, पाकिस्तान में अभी भी इसमें काम करने की गुंजाइश है, बाहर की यूनिवर्सिटीज़ में तो लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम बहुत स्ट्रांग है, इवन जो लोग वहाँ से पढ़ के आ जाते हैं या पढ़ाई कर रहे होते हैं और जहाँ छुट्टियां मनाने आते हैं वो यहाँ से बैठ के भी अपने टीचर से उस लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के तहत बिल्कुल कोऑर्डिनेटेड होते हैं। तो अब आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तानी यूनिवर्सिटीज़ में भी ये ट्रेंड आ चुका है, नॉट ऑल बट इन सम ऑफ द यूनिवर्सिटीज़। तो इनको हम मोटिवेशन थ्योरीज को हम दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं, एक को हम कहते हैं प्रोसेस थ्योरीज और दूसरे को हम कहते हैं कंटेंट थ्योरीज। पहली जो कैटेगरी है जिसको हम कहते हैं प्रोसेस थ्योरीज, इनके मेन मैसेज जो है वो कुछ इस तरह से हैं। प्रोसेस थ्योरीज ज्यादातर एम्फेसाइज करते हैं कि हाउ इंडिविजुअल्स आर मोटिवेटेड और फोकस ऑन स्टेप्स अकरिंग व्हेन इंडिविजुअल इज मोटिवेटेड। बुनियादी तौर पे इनका क्रक्स ये है कि इंडिविजुअल्स कौन फैक्टर्स हैं, कौन से फैक्टर्स हैं जो इंडिविजुअल्स को मोटिवेट करते हैं, क्या उनकी इनर सेल्फ है या कोई ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कोई ऐसे प्रोसेसेस हैं
जिसमें वो मजबूर हो जाते हैं कि वो कुछ अपनी तरफ से मोटिवेट होते हैं उनको देख के अंदर से बाहर से, और वो इस तरीके से वो तो वो प्रोसेसेस क्या हैं, तो वो स्टेप्स क्या हैं जिसमें से इंसान जो एक इंडिविजुअल जो है वो ही इज मोटिवेटेड वाइल पासिंग थ्रू दीज प्रोसेसेस। इसमें और दूसरी कैटेगरी क्या है, मैं हम इसकी डिटेल की तरफ आएंगे, पहले दूसरी कैटेगरी को भी देख लें। जो दूसरी कैटेगरी की थ्योरीज हैं उनको कहते हैं कंटेंट थ्योरीज। इनका मेन एम्फेसिस जो है वो इंडिविजुअल्स की इंटरनल करेक्टरिस्टिक्स पे है। पहली जो कैटेगरी है उसमें ज़्यादातर वो प्रोसेसेस हैं जो एक ऑर्गेनाइजेशन फॉलो करती है या इंश्योर करती है कि ऑर्गेनाइजेशन मेक्स दीज प्रोसेसेस अवेलेबल फॉर द इंडिविजुअल्स टू टेक इनिशिएटिव्स, और द प्रोसेसेस आर इंट्रोड्यूस्ड टू मोटिवेट पीपल। तो दूसरे ही कंटेंट थ्योरीज का जो मकसद है, इनका फोकस मेन जो है वो इंटरनल करेक्टरिस्टिक्स हैं इंसान की जो उसको मोटिवेट करती हैं या जो उसको मजबूर करती हैं कि वो कुछ ना कुछ करे, कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट करे और सिस्टम के अंदर इम्प्रूवमेंट लेके आए। तो बेसिकली फोकस कंटेंट थ्योरीज का जो फोकस है, इट इज ऑन द अंडरस्टैंडिंग व्हाट नीड्स इंडिविजुअल्स हैव एंड हाउ टू सेटिस्फाई दीज नीड्स। जैसे इस लेक्चर के शुरू में मैंने आपको बताया कि लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम किस तरीके से ओवर द ईयर्स इम्प्रूव हुआ है। आखिर इंसान ने क्या सोचा कि क्या होना चाहिए और क्या है को मद्देनजर रख के उसने सोचना शुरू किया और फिर इनिशिएटिव्स लिए, फिर उनके ऊपर कंसिस्टेंटली परसिस्टेंटली उसके ऊपर उसने एफर्ट्स की और आज हमारे पास बेहतर लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम मौजूद है। तो प्रोसेस थ्योरीज में ऐसे कौन से मेजर या स्टेप्स लिए जाते हैं? प्रोसेस थ्योरी में जो मेजर्स या प्रोसेस या स्टेप्स लिए जाते हैं वो ये है कि आपने कोई ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन की, आपके जहन में सिवाय जॉब और फिर उसके सैलरी पैकेज के कोई और मोटिवेशन नहीं थी कि आप काम शुरू कर दें, आपकी इनकम अर्निंग शुरू हो जाए और आप अपनी अच्छी लाइफ गुजार सकें। लेकिन जब आप उस ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करते हैं तो उस ऑर्गेनाइजेशन में आपने देखा कि उन्होंने कुछ टारगेट्स आपके लिए रखे हुए हैं कि अगर आप इन टारगेट्स को अचीव करते हैं तो आपके लिए एक इंसेंटिव है जो कि मुख्तलिफ शक्लों में हो सकता है। तो वो बेसिकली उनको हम मोटिवेटिंग फैक्टर्स भी कह सकते हैं, जिसमें पे पैकेज में इंक्रीज है, जिसमें मेडिकल अलाउंस है, जिसमें इंश्योरेंस है, जिसमें बच्चों की एजुकेशन हो सकती है, बच्चों के लिए स्कॉलरशिप हो सकते हैं, जिसमें ट्रेनिंग्स हैं, जिसमें ट्रेनिंग इन द ऑर्गेनाइजेशन, ट्रेनिंग्स विद इन द कंट्री, ट्रेनिंग्स अब्रॉड, ये सारी चीज़ें ये है। लेकिन इन तमाम फैसिलिटीज़ को, इन तमाम इंसेंटिव्स को अचीव करने के लिए, इनको मीट करने के लिए कुछ स्टेप्स हैं। वो स्टेप्स क्या हैं? जैसे बैंक में अगर एक मैनेजर काम कर रहा है तो उसको एक टारगेट है इनिशियल स्टेप के ऊपर कि अगर वो ग्रेड टू ऑफिसर है और उसके लिए एक प्रोसेस में ये रखा गया है कि वो फर्स्ट सिक्स मंथ्स में एक खास अमाउंट ऑफ डिपॉजिट्स जो है वो करके दिखाए, तो उसके लिए एक इंसेंटिव है। तो एक प्रोसेस बना दिया गया है कि अगर वो टारगेट है जो बेंचमार्क है वो उसको अचीव करता है तो उसकी एज ग्रेड वन ऑफिसर प्रमोशन हो जाती है। उसके बाद फिर ग्रेड वन की कुछ रिक्वायरमेंट है। सिर्फ ये इसमें स्टूडेंट्स मैं आपको समझा दूं कि ग्रेड टू से ग्रेड वन की जो प्रमोशन की मैंने एग्जांपल दी कि उसको एक टारगेट दिया गया कि अगर सिक्स मंथ्स में सर्टन अमाउंट ऑफ डिपॉजिट्स जो है, मे बी 3 बिलियन, इट मे बी 2 बिलियन, इट मे बी 1.5 बिलियन और मिलियन रुपीज़, तो वो इतना डिपॉजिट जो है वो
कर देता है. लेकिन दिस इज नॉट द ओनली थिंग, दिस इज नॉट द ओनली थिंग फॉर द मैनेजर और फॉर द एम्प्लॉय वर्किंग इन द बैंक. उसके साथ साथ उसको उस ये तो एक इंसेंटिव है. प्रोसेस क्या है? प्रोसेस ये है कि उसको ग्रेड टू से ग्रेड वन में जाने के लिए कुछ टेस्ट पास करने हैं, कुछ सर्टिफिकेट्स उसने लेने हैं, कुछ ट्रेनिंग्स अटेंड करनी है. अब इसमें कोई एक जो अपर लिमिट टाइम के हिसाब से लगाई जाती है. एक ऑर्गेनाइजेशन को आपने ज्वाइन किया, उन्होंने कहा कि जी आप ये चार ट्रेनिंग्स हैं, अगर आपने 5 साल के अंदर अंदर ये ट्रेनिंग कर ली तो आप प्रमोट हो जाएंगे. अब इनमें से मोटिवेशन कहाँ पे आएगी? जब आप ये सोचना शुरू करते हैं कि क्या मैं 5 साल में इसी ग्रेड में बैठा रहूँगा. ज़रूरी नहीं है वो बैंक को, कहीं भी आपकी जॉब है, कहीं भी आपकी आपके फील्ड से रिलेटेड जॉब, आपके अपने फील्ड से रिलेटेड जॉब है, तो उसमें 5 साल के पीरियड के लिए जब आप इंतज़ार नहीं करते, जबकि आपका कुलीग कहता है कि जी ठीक है 5 साल बाद प्रमोट तो हो ही जाना है, तो दोनों में क्या फ़र्क है आप में और उसमें? आप चाह रहे हैं कि साल में 4 दफ़ा एक टेस्ट हो रहा है, एक ट्रेनिंग ऑफर हो रही है, आप कोशिश करते हैं कि फर्स्ट अटैम्प्ट में, सेकेंड अटैम्प्ट में आप पहले ही साल में उसको कर लें. वजह क्या है? बिकॉज यू वॉन्ट टू प्रोसीड फर्दर, बिकॉज यू वॉन्ट टू बी अपग्रेडेड, यू वॉन्ट टू बी प्रोमोटेड. अब इस स्टूडेंट इस प्रोसेस को आप समझें कि अगर फर्स्ट या सेकेंड अटैम्प्ट को छोड़ के थर्ड या जैसे भी आप एट द अर्लीस्ट पॉसिबल आप वो अटैम्प्ट कर लेते हैं और आप प्रमोट हो जाते हैं, इसमें आपने ये सोचा, आपने अपना फ़ायदा सोचा, आपके अंदर ये एक मोटिवेशन थी. लेकिन इसके अंदर इंट्यूटिवली एक और जो फैक्टर जो छुपा हुआ है कि जब भी कोई इंसान इतनी तेज़ी से आगे बढ़ना चाहता है तो वो ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी बहुत हाईली प्रोडक्टिव होता है. बहुत सारे यंग लोग बहुत तेज़ी से रिसर्च पब्लिकेशन करते हैं या अर्ली एज में ऐसे कोई सॉफ्टवेयर डेवलप कर लेते हैं जो बहुत ही कीमती होते हैं, बहुत ही यूज़फुल होते हैं. तो जब आप ये काम करते हैं आपकी अर्निंग तो है ही है, बट यू आर लर्निंग एट द फास्ट पेस, एट वेरी क्विक पेस, इज़ वेरी यूज़फुल फॉर द ऑर्गेनाइजेशन. आपकी ऑर्गेनाइजेशन में प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है, आप सिस्टम के अंदर बड़ी तेज़ी से कंट्रीब्यूट कर रहे होते हैं, अपने CV को तो आप एनरिच कर ही रहे हैं. नॉट ओनली यू आर बिकमिंग वैल्यूएबल फॉर यूर सेल्फ एंड योर फैमिली, बट यू आर ऑल्सो बिकमिंग एन एसेट फॉर द ऑर्गेनाइजेशन. तो ये इसका प्रोसेस, इसका मतलब है. इसी तरह सेकेंड स्टेज, थर्ड स्टेज, जो भी स्टेजेस जो हैं वो उसमें, इसी तरह प्रोसेस में. तो इसका मतलब ये है कि मैं थोड़ा सा फर्दर इसको एक्सप्लेन कर दूं कि प्रोसेसेस के अंदर इसी तरह आपने कहीं कुछ अरसे के बाद आपकी एक ख़ास ट्रेनिंग जो कि बहुत कीमती है, ऑर्गेनाइजेशन चाहती है कि ये हर एक, क्योंकि बाहर की ट्रेनिंग बहुत एक्सपेंसिव होती हैं जिसमें लाखों का खर्चा आता है, लाखों पाकिस्तानी रुपीस में खर्चा आता है, क्योंकि वहाँ पेमेंट जो है वो इंटरनेशनली एक्सेप्टेबल करेंसी में करनी पड़ती है, डॉलर है, यूरो है, पाउंड स्टर्लिंग है उसमें. तो वो ऑर्गेनाइजेशन ने इसमें सबसे बड़ा इंसेंटिव रखा होता है, वो एक मोटिवेटिंग फैक्टर है. वो क्या है कि आप एक बड़ी तेज़ी से टारगेट अचीव कर लेते हैं और उसको जो ट्रेनिंग आपको ऑफर होनी है बाहर 4 साल के बाद, 5 साल के बाद, अगर आपकी मोटिवेशन इतनी हाई है, आपका कंट्रीब्यूटरी फैक्टर बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, तो आप बड़े जल्दी वो बाहर चले जाते हैं. इसलिए अब अल्लाह के फजल से पाकिस्तान में भी ये एक ट्रेंड है. किसी ज़माने में सिर्फ प्रोमोट ही होते थे, अब ये ट्रेंड मौजूद है कि यंग लोग जो बड़े हाईली मोटिवेटेड होते हैं,
वो बहुत जल्द प्रमोट होके बड़ी सीनियर पोजीशन पे आ जाते हैं। तो ये ना सिर्फ उनके अपने लिए बल्कि ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी एक बहुत यूजफुल होता है। तो प्रोसेस थ्योरीज बेसिकली मोटिवेशन को इस तरीके से इस तरह के स्टेप्स में, तमाम थ्योरी नहीं, मैंने एक क्रक्स आपको बताया। कंटेंट थ्योरीज जिसमें इनर इंटरनल करेक्टरिस्टिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। मिसाल के तौर पे इंटरनल करेक्टरिस्टिक्स में कुछ लोग बाय बर्थ ऐसी क्वालिटीज लेके इस दुनिया में आते हैं कि वो चैन से नहीं बैठते, उनके अंदर एक ख्वाहिश होती है ग्रोथ की, आगे बढ़ने की, तो वही उनको लेके चलती है। प्रोसेस थ्योरी में ग्रेजुअली खास प्रोसेस में जो कि एक्सटर्नली अवेलेबल होते हैं, जो कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अवेलेबल होते हैं या उसके किसी भी इंडिविजुअल के अराउंड अवेलेबल होते हैं, वो उसको सिखाते हैं। लेकिन कंटेंट थ्योरीज जो फोकस करती हैं वो इंसान के अंदर जो करेक्टरिस्टिक्स हैं उनके ऊपर फोकस करती हैं, जो उसको मोटिवेट करती हैं। और वो क्या है, वो इंसान सोचता है दूसरों के बारे में कि इस सोसाइटी की नीड्स क्या हैं, ये सोसाइटी बाकी कंट्रीज के मुकाबले में किस तरह पीछे है, और इसमें ये नीड, इसकी नीड्स को जो कि एवर राइजिंग नीड्स हैं उनको सेटिस्फाई कैसे किया जा सकता है। तो ये वो एक सेल्फ इनिशिएटिव के तौर पे वो आगे बढ़ता है, लगा रहता है, इनोवेट करता है। कोई और जिस तरह मैंने लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम का आपको प्रोसेस बताया, ये लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम ये आज का नहीं है, ये जब से टीचिंग है, लर्निंग है, एजुकेशन है, किताबें हैं, उस वक्त से है। उसमें ये है, पहले ये था कि चंद एक टीचर्स के हाथ में लैपटॉप होता था, क्योंकि या वो मॉडर्न टेक्नोलॉजी से वाकिफ होते थे, तो वो अपने अपनी सहूलत के लिए और स्टूडेंट की सहूलत के लिए वो काम करते थे। लेकिन तमाम टीचर्स ऐसे नहीं करते थे। लेकिन अब जिसका मैं बार बार टर्म यूज़ करता हूँ, लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन, अब एक्चुअली ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम मौजूद हैं। इवन जो नहीं भी करना चाहता उसको भी सीखना पड़ता है, उसको भी उस सिस्टम में आना पड़ता है। आप देखें FSC तक आप या इंटर तक आप देखें, एक एजुकेशन सिस्टम टोटली एक डिफरेंट स्टाइल पे है। बहुत सारे बच्चे जब इंटरमीडिएट करने के बाद यूनिवर्सिटी में आते हैं और यूनिवर्सिटीज़ में बड़ा मॉडर्न सिस्टम है उनका, बड़ा एडवांस और इंटीग्रेटेड और कोऑर्डिनेटेड लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम है, टीचर स्टूडेंट रिलेशनशिप या कॉन्टेक्ट जो है इट इज़ थ्रू टेक्नोलॉजी, तो उसमें वो लोग जो इंटरमीडिएट लेवल पे इस सिस्टम से बिल्कुल वाकिफ नहीं है लेकिन उनको उसमें आना पड़ता है, ये एक प्रोसेस है। तो ये एक प्रोसेस थ्योरीज इसको इस पर्सपेक्टिव को कवर करती हैं। जबकि कंटेंट थ्योरीज कि जिसमें चंद लोग देखते हैं कि वो यूनिवर्सिटी में आ गए और वो उन्होंने 2 साल के बाद, 3 साल के बाद अपना प्रोजेक्ट करना है, तो वो देखते हैं कि इस सिस्टम की, इस एजुकेशन इंस्टीट्यूशन की मॉडर्न नीड क्या है, रिक्वायरमेंट क्या है, कौन से पर्सपेक्टिव्स हैं जिसकी वजह से ये एजुकेशन इंस्टीट्यूशन जो है ये पीछे जा रहा है या पीछे है, और इसमें क्या कुछ, ये एक इनोवेशन होती है, ये उन प्रोजेक्ट करने वाले बच्चों के अंदर एक मोटिवेशन होती है। वो दूसरे की, अपनी ऑर्गेनाइजेशन की नीड को देखते हैं और उसमें एक ऐसा सिस्टम कंट्रीब्यूट कर जाते हैं जिसमें, जिसकी वजह से ऑर्गेनाइजेशन को फायदा होता है, ये उनका इनर सेल्फ होता है। अब इसमें बाद अवकात कुछ दोनों चीज़ें मिक्स भी होती हैं, प्रोसेस भी होता है, यानी यूनिवर्सिटीज़ में ऐसे स्टेप्स होते हैं, ऐसी सहूलतें होती हैं, ऐसी लैब होती हैं, टीचर्स ऐसे ट्रेंड होते हैं जो नई नई इनोवेशन करते हैं, तो वो उस प्रोसेस में स्टेप बाय स्टेप जब सेमेस्टर वाइज स्टूडेंट आगे बढ़ता है तो वो प्रोसेस उनको खुद सिखा देता है, और फिर वो एक अपना थोड़ा सा भी इनर सेल्फ से, यानी कंटेंट से, अपने इनर कंटेंट से
मोटिवेटेड होते हैं कुछ बच्चे जो बाकियों से बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट कर जाते हैं. तो बहरहाल तो प्रोसेस जो है एक सिस्टम का नाम है जिसमें सारे लोग लर्न करते हैं और उसको अडॉप्ट करते हैं और वो फिर आगे बढ़ते हैं. जबकि कंटेंट थ्योरी एक अंदर से उसकी इंसान के अंदर कुछ करेक्टरिस्टिक्स ऐसी होती हैं कि वो सोचता है कि मैं सिस्टम को कैसे कंट्रीब्यूट कर सकता हूँ, लोगों की ज़रूरतों को कैसे पूरा कर सकता हूँ बेहतर तरीके से. ये कुछ मशहूर थ्योरीज हैं. अगर आपको ज़िंदगी में कभी पढ़ने का मौका मिले आप पढ़ सकते हैं. नीड गोल थ्योरी है, वीराम एक्सपेक्टेंसी थ्योरी है, इक्विटी थ्योरी है, पोर्टर लॉलर थ्योरी है. ये डिफरेंट मोटिवेशन थ्योरीज हैं. मैंने बताया कि ये थ्योरीज चूंकि प्योर मैनेजमेंट के पर्सपेक्टिव में आती हैं, अगर कभी आपको फ्यूचर में स्पेशलाइजेशन करने का मौका हो तो आप इनको डीप पढ़ सकते हैं. लेकिन इस कोर्स में इनकी एज सच कोई रिक्वायरमेंट नहीं है और ना ही इनके बारे में डीप कोई क्वेश्चन पूछा जाता है, क्योंकि ये हम प्योर मैनेजमेंट के स्टूडेंट्स को खूब इसमें रगड़ा लगाते हैं. ये नीड गोल थ्योरी ऑफ मोटिवेशन, जिसमें ये एक प्रोसेस बताया गया है कि नीड गोल थ्योरी ऑफ मोटिवेशन है क्या. तो बुनियादी तौर पे ये एक फेल्ट नीड, ऊपर जो दिखाया गया है कि किसी भी लेवल पे ज़रूरत को का एहसास किया गया और फिर उसको हासिल करने के लिए एक अपना बिहेवियर, अपना एटीट्यूड जो है, यानी अपनी एफर्ट्स को कंसोलिडेट कर देते हैं. और अपनी एफर्ट्स को कंसोलिडेट करने के बाद फिर हम उस गोल को अचीव करने की तरफ जाते हैं और फिर स्टेप बाय स्टेप हम देखते हैं जो उसके यूज़र हैं, जो उसके ऑब्जर्वर हैं, वो हमें बताते हैं कि वेदर वी आर इन द राइट डायरेक्शन और वी नीड टू इम्प्रूव सर्टन स्टेप्स. तो मोटिवेशन बिगेंस विद द इंडिविजुअल फीलिंग ए नीड, जैसे मैंने पहले वजाहत की. सो नीड देन ट्रांसफॉर्म्स इनटू बिहेवियर दैट सपोर्ट्स परफॉर्मेंस ऑफ गोल बिहेवियर टू रिड्यूस द फेल्ट नीड. सो ग्रेजुअली उन नीड्स को किस तरह हम पूरा करते जाते हैं. मिसाल के तौर पर अगर हम कोई इनोवेशन करना चाह रहे हैं, कोई सिस्टम या कोई सॉफ्टवेयर डेवलप करना चाह रहे हैं, और उसमें हमें सबसे पहले ये देखना है कि ये सॉफ्टवेयर क्यों हो. तो जाहिर है कि जो उसके जो हमने अपनी सोसाइटी में अपने इर्द गिर्द जो नीड्स फील की कि ये अगर सॉफ्टवेयर होगा तो लोगों की लर्निंग इस तरीके से बेहतर हो जाएगी. यूनिवर्सिटी में अगर ये एग्ज़ाम सिस्टम होगा ऑनलाइन तो टाइम बचेगा, रिसोर्सेज बचेंगे, ये नीड हमने फील की. तो हमने एक लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम कोई भी मॉडल के नाम से, स्लेट के नाम से या किसी और नाम से हमने डेवलप करना शुरू कर दिया. अब उसके स्टेप्स हैं, जैसे जैसे हम कुछ ना कुछ कंसोलिडेट करते जा रहे हैं, उसके मिनिमम फैसिलिटीज़ इंट्रोड्यूस हो रही हैं, तो वो नीड फुलफिल होती जा रही हैं, आगे बढ़ते हैं जहाँ तक वो नीड फिर फुलफिल होती हैं. बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि एक ख़ास एक्सटेंट तक नीड फुलफिल हो जाती हैं, लेकिन जिंदगी है, ज़िंदगी में प्रैक्टिकल लाइफ में कुछ और चैलेंजेस ऐड हो जाते हैं. मिसाल के तौर पर नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स बढ़ गया यूनिवर्सिटीज़ में, मिसाल के तौर पर नंबर ऑफ़ टीचर्स भी बढ़ गए, अच्छा कोर्सेज बहुत ज़्यादा बढ़ गए. तो क्या इनके बढ़ने के साथ साथ हम स्टाफ बढ़ाते जाएंगे? ऐसा नहीं, ये इनएफिशिएंट मॉडल होता है. हमने विद मिनिमम रिसोर्सेज मैक्सिमम अचीवमेंट्स करनी होती हैं, तो इसलिए हम आगे बढ़ते हैं और बेहतर सिस्टम को हम डिवेलप करते हैं. तो इंडिविजुअल्स हु सेट गोल्स हैव ईजियर टाइम फोकसिंग ऑन द रेलिवेंट एक्टिविटीज़, क्योंकि अगर हम इसमें गोल सेट ना करें, मिसाल के तौर पे हम सॉफ्टवेयर डेवलप कर रहे हैं, अगर हमारा गोल क्लियर नहीं है, पार्टली क्लियर है कि हम टीचर और स्टूडेंट की कोऑर्डिनेशन को बढ़ाना चाह रहे हैं, ये पार्टली गोल, ये दिस इज़ ओनली सर्टन प्रोपोर्शन ऑफ द मेजर गोल. मेजर गोल यह है कि क्या एग्ज़ाम सिस्टम को भी हम इसमें हम लाया है हमने कि नहीं, क्या हमने स्टूडेंट को जो रिसोर्सेज चाहिए उसको सिस्टम में कहीं हमने प्लग इन किया है, क्या ये जो सॉफ्टवेयर बनाने जा रहे हैं कि ये सस्टेनेबल भी है या इसके हर स्टेप के ऊपर इश्यूज आएंगे,
तो ये गोल्स हमें क्लियर हो कि क्या हम लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम को किस हद तक इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं, कौन कौन से स्टेक होल्डर्स इसमें फैसिलिटेट होंगे। तो बहरहाल तो रेलेवेंट, फिर अगर हमें गोल क्लियर ना हो तो हम रिलेटिव रेलेवेंट एक्टिविटीज परफॉर्म नहीं करते। तो लिहाजा इसमें जो इंडिविजुअल नीड्स का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल है, और मैनेजमेंट के पर्सपेक्टिव में जिसमें मैनेजर और सबॉर्डिनेट का रिलेशनशिप है उसमें भी यही है कि हम मैनेजर जो है एम्प्लॉय की नीड को फोकस करता है, देखता है कि इनको क्या चाहिए ताकि ये एफिशिएंटली काम करें, ताकि मैनेजर को मैक्सिमम आउटपुट मिल सके, ताकि ऑर्गेनाइजेशन आगे बढ़ सके। तो मैनेजर्स नीड टू अंडरस्टैंड द ऑफरिंग अनवैल्यूड रिवार्ड्स डज नॉट मोटिवेट एम्प्लॉय, और फिर उनको पता हो, मैनेजर को ये पता हो कि इनको सिस्टम क्या चाहिए, इनको रिवार्ड्स क्या चाहिए, क्या लोग बगैर रिवार्ड के काम करेंगे, क्या लोग ज़्यादा रिवार्ड देने से ज़्यादा काम करेंगे या कम थोड़ा सा रिवार्ड बढ़ाने से ज़्यादा काम करेंगे, और ज़्यादा सिस्टम को इम्प्रूव करने से, यानी उनको ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजिकल टेक्नोलॉजी के टर्म्स में उनको ज़्यादा फैसिलिटेट किया जाए तो वो ज़्यादा प्रोडक्टिव होंगे। ये इन चीज़ों को इसमें समझना बहुत ज़रूरी है। तो लिहाजा मैनेजर मस्ट बी, ये नीचे उसका एक कंक्लूडिंग पैरा है कि मैनेजर्स मस्ट बी फेमिलियर विद द एम्प्लॉय नीड्स एंड ऑफर वैल्यूड रिवार्ड्स टू सेटिस्फाई दोज नीड्स। ये नीड गोल थ्योरी की एक मोटिवेशन एक कॉन्सेप्ट है मोटिवेशन थ्योरी के अंदर, नीड गोल थ्योरी ऑफ मोटिवेशन में ये एक मैसेज है। लेकिन जैसे मैंने बताया कि हम मैनेजमेंट की किसी थ्योरी को बहुत डीप हम नहीं पढ़ेंगे, मैंने आपको शुरू में ही मैसेज दिया था कि हम जो ये प्रोसेसेस थ्योरीज हैं और इसी तरह कंटेंट बेस्ड थ्योरीज हैं उनका क्रक्स पढ़ेंगे, हमें क्रक्स समझना है। तो एक इस थ्योरी का मेजर जो क्रक्स है, जो मेन मैसेज है, वो ये कि मैनेजर्स मस्ट बी फेमिलियर विद द एम्प्लॉय नीड्स, उनकी नीड्स और क्या हैं, और फिर उन नीड्स को कैसे रिवार्ड दे के, यानी जो उनका कंट्रीब्यूशन है उसको वैल्यू करके, यानी उसकी इन टर्म्स ऑफ मनी अहमियत को समझते हुए एम्प्लॉय के रिवार्ड्स में इजाफा करें। फिर इसी तरह वी रोम एक्सपेक्टेंसी थ्योरी है बेस्ड ऑन द प्रीमाइज फेल्ट नीड्स ड्राइव ह्यूमन बिहेवियर, जो यानी अगर ये इस पर्सपेक्टिव के ऊपर है कि अगर आप नीड को फील करते हैं तो बेस्ड ऑन प्रीमाइज फेल्ट नीड्स ड्राइव ह्यूमन बिहेवियर, तो ह्यूमन बिहेवियर जो है उसको ड्राइव करना, उसको पहले तो उसकी ज़रूरियात को समझना और समझते हुए उसके बिहेवियर को सही लाइन पे लेके आना जिसमें वो सही तौर पर काम कर सके। तो इसमें मोटिवेशन स्ट्रेंथ जो है उसका जिक्र कुछ इस तरह से है कि इंडिविजुअल डिज़ायर टू परफॉर्म ए बिहेवियर, इसको समझना बहुत ज़रूरी है, और यही एक मोटिवेशन की स्ट्रेंथ होती है। अगर इंडिविजुअल की डिज़ायर ही नहीं है और हम उसकी नीड को समझने की कोशिश कर रहे हैं, उसको रिवार्ड करने की कोशिश कर रहे हैं, तो दिस मे गो वेस्ट। तो मोटिवेशन फ्लक्चुएट्स एज इंडिविजुअल डिज़ायर इंक्रीजेज और डिक्रीजेज, और मोटिवेशन फैक्टर जो है ये हमेशा एक जैसा नहीं रहता, ये इंसान की डिज़ायर के ऊपर डिपेंड करता है, और ये डिज़ायर एक ऐसा फैक्टर है जो कि फ्लक्चुएट करता है। बाज़ औक़ात इंसान बड़ा ग्रोथ के डिज़ायर को बहुत डीपली फील करता है और वो मोटिवेटेड होता है, फिर स्टेप्स लेता है, इनिशिएटिव्स लेता है, और बाज़ औक़ात ये डिज़ायर नहीं होती और वो एग्जिस्टिंग अपने स्टेटस के साथ कंटेंटेड होता है, सेटिस्फाई होता है। तो स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में हम सिर्फ ये इन थ्योरीज को इंट्रोड्यूस करवाना है, ना कि इनको डीप पढ़ना है। मैसेज जो मैं आपको इस लेक्चर में देना चाह रहा हूँ वो ये कि मोटिवेशन से
लर्निंग होती है और लर्निंग से एक सिस्टम डेवलप होता है और ग्रेजुअली उस सिस्टम के अंदर इम्प्रूवमेंट आती है. वो किसी भी शक्ल में हो, वो सिस्टम की डेवलपमेंट यानी सॉफ्टवेयर को डेवलप करने की ज़रूरत हो या जहाँ पे आप काम कर रहे हैं वहाँ पे आप प्रोसेसेस को आप फॉलो करते हुए आप मोटिवेट होते हैं और अपना कंट्रीब्यूशन देते हैं, या आपके अंदर कुछ करेक्टरिस्टिक्स ऐसी होती हैं कि जैसे ही आप वहाँ पे काम करते हैं तो आप फील करते हैं कि यहाँ पे ये एक नई इनोवेशन होनी चाहिए, कोई नया सॉफ्टवेयर होना चाहिए, कोई नई प्रोडक्ट बाहर से आनी चाहिए ताकि सिस्टम को ज़्यादा एफिशिएंट और ज़्यादा एफिशिएंट बनाया जाए और उसका मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन जो है वो हो सके. तो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में अगरचे जो स्लाइड्स हैं आगे उनमें और भी थ्योरीज़ का नाम है, इक्विटी थ्योरी ऑफ मोटिवेशन ये सिर्फ आपको इंट्रोड्यूस करवाने वाली बात है, इसमें से कोई एग्ज़ाम नहीं है, लेकिन आप अपनी विलिंग से अगर आप मोटिवेटेड हैं आफ्टर लर्निंग द मीनिंग ऑफ मोटिवेशन तो आप इन थ्योरीज को पढ़ सकते हैं. सिर्फ और सिर्फ ये आपको एक कॉन्सेप्ट देना था, एक बताना था कि मोटिवेशन की थ्योरीज हैं उन मैनेजमेंट साइंसेज में वो कितनी डेवलप हो चुकी हैं. माज़लोज हायरार्की थ्योरी ऑफ नीड्स, ये नीड के आगे फिर फर्दर नीड से रिलेटेड जो है ये माज़लो का बहुत ही इम्पोर्टेंट कंसेप्ट इसमें है कि जिसमें हायरार्की ऑफ नीड्स है कि किस तरीके से इंसान की ज़रूरियात को जो है वो एमर्ज होती हैं और किन स्टेजेस में पूरी होती हैं. ये मुस्लिम जो सोशल साइंटिस्ट हैं उनका भी इसमें बड़ा सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन है, जिसमें सबसे पहले जो कॉन्सेप्ट जो इसमें मुसलमानों ने इंट्रोड्यूस करवाया जो रिलीजियस स्कॉलर्स ने, वो ये था कि नेसेसिटीज़ और फिर सबसे पहले ज़रूरियात, सबसे पहले डायर नीड और फिर ज़रूरियात, यानी जिसको अरबिक में ये लिटरेचर मौजूद है जिसको हम कहते हैं हाजियात, ज़रूरियात और फिर उसके बाद जो है लग्जरीज, तो जिसको हम कहते हैं अरबी में हम कहते हैं तहसीनियात. तो हाजियात, ज़रूरियात और तहसीनियात इंग्लिश में इसको कहते हैं, यानी जो सबसे ज़्यादा यानी डायर नीड है उसके बाद फिर हम फील करते हैं कि नीड्स को कैसे फर्दर इम्प्रूव किया जाए, कैसे रिसोर्सेज जो है अवेलेबल किए जाएँ और फिर उसके लिए इंसान मेहनत करता है, फिर इंसान मेहनत करता है कि अब उसकी ज़रूरतें पूरी होने लगी हैं तो अब इसमें फर्दर इम्प्रूवमेंट और रिफाइनमेंट किस तरह वो लेके आए. तो माज़लो ने कुछ इसका कॉन्सेप्ट उलट मुलट कर दिया, उसने इसको सीक्वेंस जो है इसका चेंज कर दिया. तो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में मकसद था मोटिवेशन के हम मीनिंग को समझें और ये समझें कि हिस्टोरिकली मोटिवेशन जो है वो क्या उसने रोल प्ले किया है इनोवेशंस में और लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम में इम्प्रूवमेंट लाने में इसकी क्या सिग्निफिकेंस है वो मैंने आपके साथ शेयर की. और फिर मैंने आपके साथ ये शेयर किया कि जो मेजर थ्योरीज हैं मोटिवेशन के, तो ये मोटिवेशन का टॉपिक कोई अचानक से नहीं इसके अंदर मैंने डाल दिया, बल्कि इसके ऊपर बड़ी स्ट्रॉन्ग थ्योरीज हैं जो मैंने उन थ्योरीज को सिंपली इंट्रोड्यूस करवाना था और उनका मेन मैसेज आपके साथ शेयर करना था. तो मेन मैसेज मैंने आपके साथ शेयर किया कि दीज थ्योरीज आर डिवाइडेड इंटू टू मेजर कैटेगरीज, प्रोसेस थ्योरीज और दूसरी कंटेंट थ्योरीज. यानी इंसान के अंदर मोटिवेशन जो है बाज़ औक़ात वो लर्निंग प्रोसेसेस में से गुजरता है, ऑर्गेनाइजेशन के ख़ास प्रोसेस में से गुजरता है, तो उसके अंदर मोटिवेशन जागती है और वो आगे बढ़ने की कोशिश करता है. और कुछ थ्योरीज जो है उनका क्रक्स ये है कि ये इंसान के अंदर करेक्टरिस्टिक्स होती हैं,
कि वो दूसरों की ज़रूरियात को समझता है, अपनी ज़रूरियात को समझता है और फिर इनोवेट करता है, मोटिवेट होता है और सिस्टम्स को डेवलप करता है। तो ये आज का लेक्चर था और इन्हीं अल्फाज के साथ आज का लेक्चर जो है ख़त्म करते हैं। इन थ्योरीज की एज सच इस कोर्स में डिटेल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप CS की डिग्री कर रहे हैं, आप प्योर मैनेजमेंट की डिग्री नहीं कर रहे। तो आई होप यू हैव अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट ऑफ मोटिवेशन एंड इट्स सिग्निफिकेंस इन द डेवलपमेंट ऑफ लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।